प्रोजेक्ट का नाम वेरी स्मार्ट सिक्योरिटी अलार्म। उद्देश्य घरों में चोरी को कम करने के लिए जैसे ही कोई प्रवेश करेगा तो तुरंत इसका अलार्म बजने लगता है तथा इसे कम कीमत का हम बना सकते हैं। उपकरण इसमें हमने मोशन सेंसर व PR सेंसर लगाया है तथा इसको आर्डिनो यूनो द्वारा जोड़ा है। इसमें हमने बजर, LED, जंपर्स वायर, 5 बैटरी का उपयोग किया है। इसमें हमने मशीनें कुछ इस प्रकार लगाई है। हमने मोशन सेंसर को जस्ट दरवाजे के सामने लगाया है तथा आर्डिनो यूनो से जोड़ा है। इस विधि में मॉडल में हम पहले मोशन सेंसर को दरवाजे के आगे जोड़ते हैं तथा उसको आर्डिनो यूनो द्वारा जोड़ दिया जाता है। जंपर्स वायर की सहायता से हम बजर, LED लाइट को भी उसी में जोड़ देते हैं। जैसे कोई प्रवेश करता है तो मोशन सेंसर उसे पहचान लेता है और तुरंत बजर बजने लगता है, जिससे हमें चेतावनी मिलती है कि घर में कोई प्रवेश कर रहा है। उपयोग इसका उपयोग स्कूलों, विद्यालयों, कॉलेज, अस्पताल इत्यादि जगहों पर किया जा सकता है। इससे चोरी की संभावना कम होती है तथा घरों में रखा धन, कीमती सामान भी सुरक्षित रहता है। जैसे ही कोई घर के दरवाजे से आने की कोशिश करता है तो मोशन सेंसर इसे पहचान लेता है और तुरंत बजर बजने लगता है। इस प्रकार बजता है, हाथ डाल देते हैं। जैसे ही हम